हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो आज आप देखिए कि हमने ये बुलेट खोल लिया और आज आपने चेक करी होगी। सबसे पहले आवाज़ ही चेक कराई थी कि आवाज़ कैसी आ रही, चू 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 की आवाज़ आ रही है। और इसके अंदर ऑयल नहीं चढ़ रहा था, ऑयल भी काफ़ी गंदा था इसके अंदर। तो कटा क्या क्या है, एक तो ये हेड के जो वॉल है ये, ठीक है, ये बिल्कुल ही अटक से रहे हैं। देखिए कितने अटक रहे हैं, ये निकलने में भी दिक्कत सी हो रही है इन्हें। एक तो ये बॉल अटक रहे हैं बहुत ज्यादा, गाइडें लगी नहीं है, इतनी खराब है। खराब नहीं है क्योंकि सूखेपन की वजह से इसके अंदर बड़ी दिक्कत हुई है। ये वाली गाइड, छोटे वाले बॉल की गाइड हो सकता है डले, ठीक है। ये तो हो गया हेड हमारा। और रोकर आप देखिए इधर, ये देखिए रोकर के अंदर गड्ढे हो गए, देख रहे हैं। और नए रोकर डले हुए हैं, किसी ने नए रोकर डाले हैं। और गाड़ी देख लीजिए पहले कि कौन सी ओल्ड शेप थंडरबर्ड है। ये कस्टमर हमारा ऐसा है कि जिसे गाड़ी ठीक करा के चलानी है, हमारे पास लेके आया तो हमने कहा चलो ओके कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और ये देखिए खड्डा होने का कारण क्या है, ये देखिए आप देख ही रहे ना खड्डा कितना है। इसके अंदर भी हो ही जाता खड्डा, ये ठीक है फिलहाल। इसका जो ऑयल पंप है, ये ऑयल पंप जब खोला था तो इसके अंदर जो सील लगी होती है वो बिल्कुल बंद हो गई थी। इसका सुराग होता है बिल्कुल ही बंद हो गया। ऑयल पंप की जो सील आपको बता रहे थे, देखिए ये बिल्कुल ही हार्ड हो चुकी है, ठीक है। और ये सुराग किसी ने जो पैक करा, ये सुराग पूरा बंद पड़ा था, तो हमारे हाथ से ये हटा दिया। ये सुराग पूरा बंद था, ऑयल जाने की जगह भी नहीं थी इसके लिए ऑयल पंप भी मुझे लगता है खराब हो गया, क्योंकि हम डाल के उसको रिस्क नहीं लेंगे कि हम डालें इसको, ठीक है। ये भी नहीं डालेंगे ऑयल पंप इसका, ठीक है। और ये इधर ये इसकी डालेंगे स्पेंडल पिने, थोड़ी आवाज सेट करने के लिए इसकी स्पेंडल पिने भी कटी हुई है, अभी दिखाएंगे आपको खोल के। फिलहाल स्पेंडल पिने भी डालनी पड़ेगी हमें, तो सारा काम इसका कंप्लीट करेंगे। आवाज साइलेंट करनी है हमें बुलेट की इसकी एकदम कंप्लीट। चलिए काम चालू करते हैं, इसका करते हैं इसको कंप्लीट। और हेड वेड करा के लेके आते हैं, इसका करा दिए थे। पिस्टन के अंदर जो ऑयल आ रहा था उसके हम डालेंगे, क्या डालेंगे, रिंग खाली कंप्लीट करते हैं। अरे बोलता हूँ। अमेज़न पे हाँ ये देख रहे हो बुरादे आ रहे कभी किसी के मुंह लगते हैं, अपना गए और सीधा निकले।
आप पैसे आ रहे हैं हमने निकाले नहीं लेकिन डॉलर जमा हो दिखा देता करो तो देख मैं तो बड़ा परेशान हूँ तेरी को तो गाइस आपने पहले आवाज़ इसकी चेक करी होगी कितनी गंदी आवाज़ थी, और इस गाड़ी का भी हट शांत हो गया। और ये और ज़्यादा साइलेंट दिखाते हैं आपको, ये देखिए सिलेंसर की आवाज़ मैंने बंद कर दी है और अब देखिए एकदम ही ओके रिपोर्ट। मज़ा आ गया इस गाड़ी के अंदर साउंड सेट करके। और गाड़ी है ये 2009 मॉडल थंडरबर्ड। पहले हमने जो बोला था वो एक बार को लग रहा था, पर ये है 2009 मॉडल। ख़त्म हो चुकी गाड़ी, पर कस्टमर ने तैयार कराई है इसे क्योंकि उसे चलानी है, मज़ा आ रहा था इसमें। ठीक है, तो आप ज़रूर आवाज़ सुन के ज़रूर बताइएगा हमें कि कैसी लगी ये आवाज़, साइलेंट हुई कि नहीं हुई। ओके, तो चलिए मिलते हैं।